सबसे पहले तो राधा कृष्णा कंप्यूटर नवादा आप लोग सभी का स्वागत करता है। और आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं एसएससी सीएचएसएल 2019 के टीयर 3 के लिए, उस पे कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। आज बहुत सारे स्टूडेंट का ये डिमांड था कि सर ये ईयर कैलकुलेशन होता कैसे है। तो सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा कि सीएचएसएल के जो टेस्ट होते हैं उसमें आपको 1750 स्टॉक का मैटर मिलेगा और मिनिमम रिलैक्सेशन जो है वो 7% है, मैक्सिमम 10% तक है। तो मिनिमम 7% पर अगर हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो 1750 का अगर कैलकुलेशन करेंगे तो आपको अप्रॉक्स ये इसका परसेंटेज है कि 1750 का 7% इक्वल टू 122 समथिंग आता है। जो ये आपका स्टॉक है और उसे अब हम लोग डिवाइड करेंगे 5 से, क्योंकि 5 की स्टॉक मिलकर एक वर्ड बनता है। ठीक है, तो आपको क्या कि 123 में 5 से डिवाइड किया तो ये 25 आया। ठीक है, तो अप्रॉक्स 25 वर्ड आपका रॉन्ग अगर होता है एसएससी में टाइपिंग पूरा करने के उपरांत तो आप पास हो जाएंगे। ये रूल है 1750 स्टॉक, 7% रिलैक्सेशन मिनिमम, उसे अगर कैलकुलेट करते हैं तो 123 कैरेक्टर। ठीक है, और आपका अप्रॉक्स वर्ड जो होता है वो 25 हो जाता है। यही रूल है और इसी रूल के आधार पे हम लोग आगे बढ़ेंगे और इस पे हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अब हम लोग आते हैं आज के रिजल्ट। जो आज जो आप लोग का जो रिजल्ट टाइपिंग हुआ है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे। ये आज हम लोगों ने सिर्फ मॉक टेस्ट का पूरा कवर किया है। मॉक टेस्ट जो मैं करवा रहा हूँ उसमें 1750 की स्टॉक होते हैं और उसको 3 मिनट के अंदर करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो एक चीज ये ध्यान रखें कि आप लोग सभी में बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जिनका कि 40, 45, 50 या उससे ऊपर का भी स्पीड है। ठीक है, तो एक्चुअल जो टाइपिंग टेस्ट होता है वहां पर आपको 50 का स्पीड दिखाना मायने नहीं रखता, वहां आपको दिखाना रहता है मायने 100% एक्यूरेसी। जस्ट लाइक ये 100% एक्यूरेसी आपका बहुत बड़ा मायने रखता है इन एक्चुअल एग्जाम में। इसलिए हर दिन तो जैसे आप मारते हैं कीजिए, पर मॉक टेस्ट के दिन जो टाइमिंग, जो शेड्यूल, जो अरेंजमेंट किया जाता है उसको आप यूज कीजिए कि आपको लगे कि हाँ एज ए एग्जाम हम लोग टेस्ट दे रहे हैं। ठीक है, क्योंकि हम लोग का टारगेट है टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करना, तो उसके हिसाब से हम लोग सारा अरेंजमेंट करते हैं और उसी के हिसाब से आज हम लोगों ने टेस्ट लिया है। तो सबसे पहले अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि आज जो सभी लोगों ने टेस्ट दिया है उनका कैसा क्या परफॉर्मेंस रहा है। एक है एडवित एमए, ये कोल्लम केरला से है, जिन्होंने आज मॉक टेस्ट दिया है और जिन्होंने एक्चुअल जो आज हम लोगों ने लाइव मॉक टेस्ट दिया था विद इन टाइम प्रेशर वाला 10 AM का, उन्होंने इसमें बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया और 100% एक्यूरेसी लाया और ये आज के बेस्ट हैं अपने टेस्ट में। आज के बेस्ट बहुत सारे लोग हैं जिसमें इनका भी नाम है एडवित एमए और इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। और मैं सभी को कहता हूं कि जो भी लोग अगर उनका एक्यूरेसी बढ़ते जा रहा है, अच्छा हो रहा है, तो वो 0 to 5 में आए। जरूरी नहीं कि 0 ही हो। ठीक है, 0 आना कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, कोशिश करना है कि 0 to 5 के बीच में रहे। 0 आ गया तो बहुत अच्छा, नहीं आया तो कोई टेंशन नहीं लेना है, आपको 0 to 5 में आना है। मेरा जो टारगेट है 0 to 5। ठीक है, उसके बाद हम लोग चलते हैं। ये है अमन कुमार। अमन कुमार ये नवादा से हैं, इन्होंने मॉक टेस्ट दिया है पर इन्होंने क्या है ना, हाँ लाइव टेस्ट भी दिया है जिसमें इनका 8 एरर है। अब हम लोग क्या है, अमन कुमार का थोड़ा सा मैं देखूंगा ये 13 एरर वाला वो कि कैसे उन्होंने किया। अब हम लोग अमन कुमार के रिजल्ट पे आते हैं। अमन कुमार ये 13 एरर का है। अब हम लोग इसको ओपन करते हैं। ये देखिए अमन कुमार आपका, देखिए कि आप कैसा गलती करते हैं जिसे कि आपको कंट्रोल करना है। जैसे प्लान है, प्लान को आपने कर दिया PLON, ये फॉल्ट है। ई कॉमर्स है, ई कॉन CON हो गया, जो कि ऐसा एरर नहीं होना चाहिए। आपके पास अगर टाइम है, स्पीड है, तो आप इस चीज को सुधारें क्योंकि अभी बहुत टाइम है। फिर देखिए यहाँ पर ट्रांसफर है, यहाँ पे आपका N छूट गया। फिर ऐसे यहाँ पे IT में I कैपिटल है, आपका शिफ्ट नहीं दबा। यहाँ पर माथुर में MATHU/R हो गया। तो एडिशनल अगर होगा तो हो सकता है कि आपका नीचे का कैरेक्टर पूरा नहीं हो। ठीक है, हर सिंह है,
पेमेंट है उसमें आपने वही किया है। देखिए आपका एन और टी आगे पीछे हो रहा है, यू का ये हो गया, हेल्प्स का हेल्प, टीओ टू का आपने ओटी के बाद किया। ये सब जो है सब कैरेक्टर का आगे पीछे होना ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इसे आप ठीक कीजिए। ठीक है मन, बस यही मेरा एडवाइस होगा कि आप शब्दों का जो आगे पीछे का खेला है इसे ठीक करें। ठीक है, अब हम लोग इस पे आगे बढ़ते हैं। और हमारा जो दूसरा है अमन का तो हो गया। अमन का है अमरेश कुमार, ये अरवल से हैं अमरेश। इनका 13 ईरर है, 23 ईरर है, 14 ईरर है, 5 ईरर है। इन्होंने भी अच्छा मारा है मॉक टेस्ट में 5 ईरर। तो ये मेरा क्लियर है कि 0 to 5 ईरर जो भी आ रहे हैं बहुत अच्छा है। ठीक है, तो 5 ईरर आ रहा है ये तो ठीक है, पर देखिए कभी आपका 23 ईरर भी आ गया तो ये हुआ कि बॉर्डर लाइन पे आपका आया हुआ है। अमरेश कुमार फ्रॉम अरवल, मैं आपका भी परफॉर्मेंस देखूंगा। अमरेश कुमार, तेईस ईरर ये यहाँ पे है, इसको मैं अब ओपन कर रहा हूँ और आप देखिए कि आपका कैसा ईरर है। ये सब जो ईरर है ना, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स इटसेल्फ, देखिए बड़े बड़े शब्द जो है वहां फंस रहे, इनटू, इन ओटी, टी और ओ, ये जो कंफ्यूजन इसे दूर कीजिए। शब्दों का कैरेक्टर का आगे पीछे नहीं होना चाहिए। स्क्रीन्स देखिए यहाँ पे भी ई एक्स्ट्रा आ गया। टेबल बैटेबल हो गया, फिर प्लान POLAN, ये सब चीज जो है। अब इसके पहले अमन का भी यही प्रॉब्लम था, आपका भी यही प्रॉब्लम है। ठीक है, हैव है, हैज हो गया। तो ये सब चीज को ध्यान देना है। अक्रॉस, एक्ट्रेस, कंफ्यूज, कन्फ्यूज हो गया। बट है, बट में भी आपका कैपिटल होना चाहिए, आपने स्मॉल होना चाहिए, आपने कैपिटल प्लेस कर दिया। प्लेइंग है, PLAY, यहाँ ए छूट गया। तो ये सब जो एरर है इसे आप देखिए और नेक्स्ट टाइम में प्रयास कीजिए कि आपका ये सही हो सके। ठीक है, इसको आप लोग जरूर ध्यान दीजिए कि इसे आप सही कर सके। ठीक है अमरेश, बहुत बढ़िया है आपका। अब है ये अंगद सिंह फ्रॉम चरखी दादरी। ठीक है, तो आप राजस्थान से हैं अंगद सिंह, और आपका भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। और आप जो है ना लाइव का टेस्ट जो एक्चुअल टाइम का पैसा वाला था वो आप नहीं दिए। ठीक है, तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि ऐसा टेस्ट जो होता है उसे जरूर अटेंड करें और अपने ईरर को कंट्रोल करें। ये जो ईरर है ना इसे आपको कंट्रोल करना होगा। ठीक है, अब आइए अंकेश कुमार, अंकेश समस्तीपुर बिहार से। इनका भी देखिए 0 to 5 में ईरर बहुत अच्छा है अंकेश। ठीक है, 0 to 5 में आपका अच्छा परफॉर्मेंस है। एक में आपका 10 ईरर है। ठीक है, मैं आपका वो 10 ईरर वाला का देखना चाहूंगा कि कैसा आपका है, क्या है, क्या सब आपका प्रॉब्लम हुआ। अंकेश 5, 4, 7, 13 ईरर, ये देखिए आपका 13 ईरर का है। आप देखिए कि यहाँ पे द था तो द में क्या है, TH होना चाहिए, आपने यहाँ पे डबल H यूज कर लिया, यहाँ आपका कॉमा छूट गया। फिर यहाँ पे एंड है, देखिए। ठीक है, फिर यहाँ पे आपका ये एलेंटिंग, यहाँ पे ALIE हो गया, आपका सिंगल एल होना चाहिए। फिर वैसे ये TO2, ये प्रॉब्लम बहुत तो साथ चल रहा है, OOT बदल रहा है, एम का एन। ठीक है, डिफ्रेंशिएट, बाथरूम BATHROOMS, ये क्या एडिशनल हो गया, तो एडिशनल नहीं होना चाहिए, इसको ध्यान दीजिए। ठीक है, द है, यहाँ पे फिर H डबल स्टार हो गया। ओल्डर, यहाँ पे लोडर हो गया। एन है, एन में आपका एक एन कैपिटल हो गया। तो ये सब चीज जो है ये माइनर मिस्टेक है पर आपके लिए बहुत बड़ा मिस्टेक हो जाएगा, तो इसलिए आगे से ध्यान देना। कोर्स देखिए कैसा है, तो ये सब चीज को ध्यान देना है और आगे से ये एरर ना हो इस पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है अंकित, बहुत बढ़िया है, ऐसे ही करते जाइए। अब ये अरजीत कुमार वेस्ट बंगाल, इन्होंने सिर्फ एक ही मॉक टेस्ट दिया। ठीक है, आपका बहुत अच्छा है, आपने 2 एरर किया है, बढ़िया है, पर प्रयास कीजिए सभी टेस्ट देने का। ठीक है, बहुत बढ़िया। अरविंद करजाओ, अब देखिए अरविंद, आपका यहाँ पे 2 एरर, 5 एरर, 23 एरर। ठीक है, तो 23 एरर जो है इस पे आपको ध्यान देना है कि 23 एरर नहीं होना चाहिए। ठीक है, 23 एरर बहुत मायने रखता है। 23 एरर क्या हुआ इसको अब हम लोग देखते हैं। आपका अरविंद करजाओ,
KARJ। अब मैं आपका 23 वाले एरर का आ रहा है, ये मैंने आपका आ गया, ये यहाँ पे 23 एरर का है। अब आप देखें, ये देखिए क्या है प्रॉब्लम, आपने एडिशनल लाइन टाइप कर दिया, ठीक है। जैसे ही एडिशनल लाइन टाइप करेंगे एक्चुअल टेस्ट में भी, तो आपका मास्टर टेक्स्ट पैसेज जो है वो पूरा नहीं होगा। ये SSC का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, या तो लाइन छूटना या लाइन रिपीट कर देना, ये किसी भी कीमत पे नहीं होना है, ठीक है। इसको अपने माइंड में आप कंसंट्रेट कर लीजिए कि कोई भी लड़का जो भी टेस्ट दे रहे हैं उनको या तो लाइन स्किप का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए या लाइन रिपीट का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस चीज को ध्यान दीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लाइन स्किपिंग, लाइन रिपीटिंग किसी भी कीमत पे नहीं। ये तभी होगा जब आप लगातार टेस्ट देंगे, आपका कंटिन्यूटी टेस्ट में बना रहेगा, ठीक है। आप NTPC का भी टेस्ट दे रहे हैं, उसमें आपका 80 है, बढ़िया है, ऐसे ही मारिए, अच्छा है, हो जाएगा। अब ये आशीष सिंह, आशीष सिंह आपका देखिए एक M2, आप क्या बॉर्डर लाइन पे हैं, 8 एरर, 23 एरर, 25 एरर, 26 एरर, 3 एरर, है ना। देखिए लाइव का जो मॉक टेस्ट हुआ है वहां आपने 3 एरर किया है, तो 3 एरर तो बहुत अच्छा है, पर ये जो 23 एरर, 25 एरर और 26 एरर हुआ है, इसको आपको कंट्रोल करना होगा। ये गलती दोबारा नहीं हो, इसका ऐसा उपाय कीजिए कि आपको ऐसा गलती दोबारा नहीं हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो 23 एरर, ठीक है, मैं आपका ये ओपन कर रहा हूं, आप देखिए आपका ये पक्का लाइन का रिपीटिंग होगा। नहीं तो देखिए आपने क्या किया, हर शब्द के बदले अलग अलग कैरेक्टर इन किया है, जिससे कि आपका देखिए गलतियां बहुत ज्यादा हुए। टी हो, यहाँ पर 2 का फिट, यहाँ पे एक स्पेस होना चाहिए, आपने वो स्पेस नहीं दिया, शब्द आगे बढ़ गया। स्क्रीन से स्क्रीन स्टोन हो गया, यहाँ पे दो में टी एक कैपिटल होगा, आपने 2 बार यहाँ पे एच को भी कैपिटल कर लिया। तो उसी प्रकार से ये सब जो प्रॉब्लम है इसको आपको दूर करना होगा, ठीक है। फिर कलेक्शंस इंटरिंग, यहाँ पे एन एक्स्ट्रा आ गया, फिर फेल, यहाँ पे एक स्पेस होना चाहिए, वो भी नहीं हुआ, इज इन स्पेस होना चाहिए। तो ये सब जो समस्याएं हैं इसे आपको दूर करना होगा, ठीक है, तभी आपका जाके ज्यादा बढ़िया होगा। अब ये है छोटू फ्रॉम नवादा। छोटू आपका जो ये टेस्ट है, आप देखिए कि आपने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है, आपका 2 बार 0 एरर है और आपका 0 to 5 एरर है, इसलिए आपका बेहतरीन प्रदर्शन है आज का। आपने जो है ना छोटू 10 AM का आपने लाइव टेस्ट भी यूज किया है, और शाम का लाइव टेस्ट आप लगता है कि नहीं दे पाए हैं, तब भी आपका बहुत बढ़िया है, ऐसी कंटिन्यू आइए, बहुत अच्छा है। अब आइए चीकू राज आपका जो परफॉर्मेंस है, देखिए यहाँ पे 0 एरर, कहाँ नहीं है, बहुत बढ़िया है। और नीचे 2 एरर, 3 एरर, 7 एरर, 5 एरर, तो मिला जुला के मैं देख रहा हूँ तो चीकू आज आपका सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है, बहुत बढ़िया है। इसी प्रकार से कंटिन्यू मारिए, मुझे 0 to 5 एरर चाहिए। अब देखिए ये 7 एरर है एक आपका, ठीक है, नॉर्मल है, पर ध्यान देना है, इतना भी एरर होगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई रोकने वाला नहीं है, ठीक है। चीकू राज 5, 3, 7, ये आपका 7 एरर का। तो 7 एरर में जो है आप देखिए क्या किए हैं, ART 8, यहाँ पे R हुआ, ये आपने 2 शब्द छोड़ दिया, टाइप ही नहीं किया। लिंक्ड है, इथेनिक है, OT और TO, ये शब्द लगभग बहुतों का गलत हुआ है। प्लस क्या है, आपके पास स्पीड है, ठीक है, जब स्पीड है तो आप मेंटेन कीजिए, शब्द को और बढ़िया से यूज कीजिए। वर्ड स्किप, वर्ड रिपीट किसी भी कीमत पे नहीं होना है, चाहे कोई भी हो, ठीक है। चीकू आगे चीज को ध्यान दीजिएगा। अब आइए है दीपक चौधरी, करौली राजस्थान से। आपका दीपक बहुत बढ़िया है, और आप जो बोल रहे थे कि मैं कहीं सर ऑफलाइन में कहीं जाऊं, क्या करूं, तो मैं आपको ये सजेशन देता हूं कि आपको ऑफलाइन जाने की कहीं भी जरूरत नहीं है, और आपका कोई भी टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट रोक नहीं सकता, ठीक है। आपका बेस्ट परफॉर्मेंस है आज के टेस्ट में, और सबसे बेस्ट रहा है कि आपने जितना भी टेस्ट दिया है सब में आपका बेहतरीन प्रदर्शन है, ठीक है। इसलिए इस चीज को ध्यान दीजिएगा और आगे आप कंटिन्यू कीजिए, बहुत बढ़िया है, कोई टेंशन मत लीजिएगा। आपने मैसेज भी दिया कि सर मेरे यहाँ 24 सितंबर से 26 तक नेट का प्रॉब्लम रहेगा, सारा चीज बंद रहेगा,
तो उसके लिए कोई टेंशन नहीं लेना, आपका बहुत बेहतरीन प्रदर्शन है। ठीक है, 1-2 दिन दिक्कत है तो वो सबके साथ होगा, क्योंकि कुछ इमरजेंसी होगी गवर्नमेंट को वहां पर, जिसलिए वो ऐसा कर रहे हैं। ठीक है दीपक चौधरी, आपका बेहतरीन प्रदर्शन है, बहुत बढ़िया। गौतम कुमार बेगूसराय 0 इरर। गौतम आपका भी बहुत अच्छा है। और इधर एक में 19 इरर है, 14 इरर है, फिर 0 इरर है, फिर 1 इरर है। तो ये जो 14 इरर और 19 इरर है गौतम, इसको थोड़ा सा ध्यान देना है। ठीक है, मैं आपका ये रिकॉर्ड ओपन करता हूँ। देखिए गौतम कुमार बेगूसराय, मैं यहाँ आया और 1 इरर, 14 इरर, 19 इरर। ठीक है, मैं आपका ये ओपन कर रहा हूँ कि किस जगह आप फंसे हैं, क्या प्रॉब्लम हुआ है। ये देखिए, ये एसएससी टाइपिंग का सबसे बिगेस्ट प्रॉब्लम है जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, सबसे बिगेस्ट। ये ऐसा प्रॉब्लम किसी भी कीमत पे किसी भी स्टूडेंट को नहीं होना। मैं बार बार बता रहा हूँ, वर्ड रिपीट, वर्ड स्किप, किसी भी कीमत पे नहीं। ठीक है, इस चीज को ध्यान दीजिए और आगे से कंट्रोल कीजिए अपने आप को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, किसी भी स्टूडेंट को वर्ड स्किप और वर्ड रिपीट नहीं होना है। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपकी टाइपिंग का, इसको सुधार लेंगे तो आपका टाइपिंग कोई रोकने नहीं जा रहा। ठीक है गौतम, अब आइए, ये है हर ग्लास फ्रॉम राजस्थान। तो देखिए, हर ग्लास आप प्रैक्टिस कर रहे हैं और आप ट्राई भी कर रहे हैं, और मुझे जैसा पता है कि आपका हैंडीकैप का ऑप्शन है और आपको टाइम ज्यादा मिलेगा वहां पर टाइपिंग करने के लिए। और प्रयास कीजिए हर ग्लास की थोड़ा सा अपने टाइपिंग और सुधारिए। अभी 1 से 1.5 मिनट समय है और इस दौरान आपका अच्छा होगा। और मेरा सजेशन है आपको कि आप 1 घंटे कम से कम सुबह और शाम तक फॉक्स सेंटेंस पे मेहनत कीजिए, तभी जाके आपका काम बनेगा। ठीक है, इसलिए आपको बस यही है कि आपको प्रैक्टिस करना है। आपका जो ये 1232 से 1171 है, इसे आप ऊपर पहुंचाइए। ये तभी होगा जब आप ज्यादा मेहनत करेंगे। ठीक है, इसलिए आगे से ध्यान दीजिए और खूब मेहनत कीजिए हर क्लास। अब ये हर्ष फ्रॉम चंडीगढ़। हर्ष आपका भी देखिए, आपका जो अच्छा परफॉर्मेंस है, बेस्ट है। 1 इरर, 0 इरर, 2 इरर। ठीक है, तो आप क्या कि 1-2 ही टेस्ट दिए हैं, 3 टेस्ट आप दिए हैं। प्रयास कीजिए कि संडे का मॉक टेस्ट जो है, अगर टाइम है तो पूरा देने का। ऐसे आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। हेमंत राज फ्रॉम नवादा। हेमंत देखिए, 8 इरर, 11 इरर, 4 इरर, फिर है 1, फिर 8 इरर। तो आपको क्या है कि आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। ठीक है, बस कोशिश करना है और अपने आप को ठीक करना है। ये 11 इरर वाला मैं आपका देखिए देखता हूँ कि आपका प्रॉब्लम क्या है। ये रहा आपका 11 इरर, देख लीजिए। आपका यही फॉल्ट है कि यहाँ पे इंटरनेशनल, बड़ा शब्द इंटरनेशनल मिला, आप वहां फॉल्ट कर गए। बड़ा है तो वो इरर देगा। फिर यहाँ पे इट आई कैपिटल है, ऑफ यहाँ जॉफ हो गया, द यहाँ पे TH, ये सब प्रॉब्लम जो है ये नॉर्मल प्रॉब्लम है और इसे ठीक कीजिए तभी आपको जाकर सही होगा। ठीक है, इंडिया आई कैपिटल होगा, मिलियंस यहाँ मिलियन जे हो गया, यूजर में SW आ गया, फ्रॉड है फ्रॉड हो गया, जीरोज यहाँ पे जे एक्स्ट्रा आ गया। तो ये जो गलतियां हैं इसे आपको ठीक करना होगा, क्योंकि आपका ऊपर एक्स्ट्रा आया तो नीचे यहाँ पे पूरा फुल करेक्टर नहीं हो पाया। ठीक है हिम्मत, तो आगे से ध्यान दीजिएगा और इसे और अच्छा कीजिए। अब आइए कनिका फ्रॉम दिल्ली। कनिका आपका जैसे दीपक का सबसे बढ़िया है, वैसे ही आपका भी बहुत बढ़िया है। आपका टेस्ट कोई रोकने वाला नहीं है और आपका बेस्ट परफॉर्मेंस है टुडे का, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से मारिए। 1 में 0 इरर है, 2 इरर है, 2 इरर है, 3 इरर है, और इन द प्रेशर वाला में भी आपका 0 इरर है। आप देख लीजिए, बहुत बढ़िया प्रदर्शन है आपका, बहुत अच्छा है कनिका। फिर शाम को 5 बजे भी मैंने जो लाइव टेस्ट लिया विन टाइम वाला, उसमें भी आपका 0 इरर है, बहुत अच्छा है। इसी प्रकार से बने रहिए और कंटिन्यू कीजिए, बहुत बढ़िया। कौशल कुमार झा फ्रॉम मधुबनी, आपने एक टेस्ट का प्रयोग किया, वो भी लाइव का 10 AM वाला। ठीक है, कोई बात नहीं, आपने बोला ही था कि सर मुझे आईडी एक्टिवेट कर दीजिए, मैं 1-2 टेस्ट लेने जाता हूँ, मैंने आपको किया है और बहुत बढ़िया। कुलदीप मीना फ्रॉम जयपुर। कुलदीप आपका 2 टेस्ट आपने दिया है। ठीक है, प्रयास करते हैं आपको लाइव का मॉक टेस्ट जरूर देना चाहिए था, विदिन टाइम वाला, थोड़ा सा उसमें और अच्छा होता है। ऐसे आपने दिया है, 3 और 8 इरर है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। कुश कुमार फ्रॉम नवादा, 5 इरर, 5 इरर, 2 इरर, 3 इरर, 0 इरर, बढ़िया है कुछ, कंटिन्यू कीजिए
और देखिए ये 17 एरर आ गया, इसको आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। 17 एरर बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब आइए मंजुनाथ गुरुराम फ्रॉम एसके यूनिवर्सिटी, आपका देखिए 16 एरर है, 6 एरर है, 5 एरर है, 5 एरर है। तो इसको मिरर करके कंट्रोल करना है। ये जो 16 एरर है आपका, मैं देखिए आपको उसको खोल के ओपन करता हूं। ये 16 एरर देखिए, आप क्या किया, तो वर्ड छोड़े होंगे। देखिए क्या किया आपने, आपने लाइन को रिपीट कर दिया। यहाँ लाइन आपका रिपीट हुआ, नीचे लाइन आपका पूरा हुआ नहीं। तो ये प्रॉब्लम मैं सबको बोल रहा हूँ, हर कोई से देखिएगा कि लाइन रिपीट और लाइन स्किप किसी भी कीमत पे नहीं होना है, ठीक है। इसको ध्यान दीजिएगा सभी लोग। वैसे आपका टाइपिंग बहुत बढ़िया है नंदन कुमार, आज आप पहला बार दिए हैं और एक्यूरेसी को सुधारिए नंदन, ठीक है। 44 एरर से काम नहीं चलेगा। आइए नेहा कुमारी फ्रॉम गाजियाबाद। नेहा आपका देखिए, आप 3 टेस्ट दिए हैं, एक लाइव का है, टाइम प्रेशर वाला दिए हैं, 11 एरर है, 8 एरर है, 10 एरर है। तो मैं आपका एक रिकॉर्ड जरूर देखूंगा 11 एरर वाला। ये देखिए आपका नेहा 11 एरर, 11 एरर जो यहाँ पे है वो आप देखिए कि शब्द का प्रॉब्लम है, शब्द आप सही से पकड़ नहीं रहे। यहाँ पे यू है, आपने यहाँ पे देखिए बाई ओ यू, ये जो है ना थिंग्स, देखिए जो थिंग्स है कि थिंग्स के बाद यहाँ पे यू स्मॉल है, तो आपने यहाँ पे क्या कैपिटल कर दिया। तो ध्यान देना है शब्दों पर, जो शब्द मिले हैं वही आपको टाइप करना है। आप अपने से कुछ भी चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। ऑल्सो एलाउज हो गया, योर है यहाँ पे यू हो गया, यूज्ड है तो यहाँ पे यूज्ड बैकवर्ड्स जो है ना थोड़ा सा साथ में सब्ट्रैक्ट के लिखा गया, तो इसलिए भी प्रॉब्लम है। प्रोसेस, तो ध्यान देना है कैरेक्टर पे कि क्या लिखा हुआ है, आपको क्या टाइप करना है, ठीक है। आगे से इस चीज को ध्यान दीजिएगा और लिखे हुए शब्द को ही आपको टाइप करना है। अब आइए ओम प्रकाश फ्रॉम पटना। ओम प्रकाश आपका एवरेज में बढ़िया है, 12 एरर, 7 एरर, 8 एरर, 17, 18। इसको देखना है कि ये जो 17 एरर 18 एरर हो रहा है, इसको आपको मेंटेन करना है, ठीक है। 10 एरर है, शाम का 5 बजे का लाइव एरर में भी 17 एरर है, तो मिला जुला के आपका भी सही है, ठीक है। पर प्रयास कीजिए कि आप अपने एरर को टारगेट लाइए 0 to 5 में, ठीक है, या 0 to 10 में लाइए, पर एरर को अपना कम कीजिए, ठीक है। जैसे मैं आपको कोई एक देखता हूं, ओम प्रकाश कुमार 17 एरर वाला, ओम प्रकाश 8 है, 17 एरर, ये रहा 17 एरर। इसको हम लोग ओपन करेंगे और देखेंगे। देखिए क्या है कि कुछ कुछ शब्द हैं जो कि आपको एडिशनल कर रहे हैं। जैसे योर था तो आपने यू टाइप किया, तो ये सब देखना है। स्टेपर्स, तो यहाँ का स्टेप्स हो गया, मेंटेनेंस, ये सब जो शब्द है यहाँ पे देखिए आपने इसे दोबारा टाइप कर दिया। ऑफ द टॉप है ना, ऑफ द टॉप जब यहाँ पे टाइप हो गया तो आपको दोबारा रिपीट नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज को ध्यान देना है, क्योंकि आपके रिपीटेशन से नीचे का मास्टर टेक्स्ट पैसेज टाइप नहीं होगा, जिसके चलते आपका एरर बढ़ जाएगा। इस चीज को आगे से ध्यान दीजिएगा, ठीक है ओम प्रकाश। अब आइए परदेसी जी। परदेसी आपका भी बहुत अच्छा मेहनत कर रहे हैं और बहुत अच्छा आपका चल रहा है, ठीक है। आप भी, मैं देख रहा हूँ कि आपका 11 एरर, 7 एरर, 4 एरर, 7 एरर, 16 एरर बहुत बढ़िया है, और टाइम वाला भी आपका अच्छा है। मैं आपका एक ओपन कर रहा हूँ, ये 16 एरर वाला। ये देखिए 16 एरर, ये मैं आपका ओपन कर रहा हूं और देखिए यहाँ पे 16 एरर का ई कॉमर्स। यहाँ पे देखिए कैसे है, आपने शब्द को ही पूरा ये कर दिया, देख लीजिए। ईट है IoT, जूम, जैसे आपका एक कैरेक्टर यहाँ पे बड़ा होना चाहिए, आपने ऐसे टाइप कर दिया। सिक्योरिटी ऑफ, तो ये सब अगर कोई एडिशनल आप गलत कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे आपका शब्द यहाँ छूट गया। ध्यान दीजिएगा आगे से परदेसी जी, ठीक है। और समय का पूर्ण प्रयोग कीजिए, अच्छा होगा। ये है प्रशांत कुमार फ्रॉम नवादा। प्रशांत आपका भी बहुत अच्छा है, ठीक है। 0 एरर, 0 एरर, 3 टाइम्स 0 है। आपका भी आज टुडे का बेस्ट में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है, ठीक है प्रशांत।
एक है आपका ये 19 सीरियल का, देखिए सब चीज सही है, कभी कभी लाइन स्किप या रिपीटिंग का कुछ प्रॉब्लम होता है तो ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है। ठीक है, तो मैं आपका एक ये 19 सीरियल वाला देख रहा हूँ कि कैसा आपने क्या किया है जो ये 19 सीरियल आ गया। PRASHANT प्रशांत, 11 एरर, 1 एरर, 5 एरर, ये रहा आपका 19 एरर। तो देखिए 19 एरर में प्रॉब्लम क्या है सो देखना है। देखिए 19 एरर में प्रॉब्लम ये हुआ कि आपने एक लाइन फुल छोड़ दिया। तो ये मैं सबको बोल रहा हूँ कि लाइन स्कीपिंग और लाइन रिपीटिंग पर बहुत ज्यादा ध्यान देना है। ठीक है, इसी को ध्यान दीजिएगा प्रशांत, आगे से आपका और अच्छा रिजल्ट होगा। ठीक है, अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रशांत तोमर, प्रशांत तोमर आपका 5 एरर। फिर है देखिए एक मॉक टेस्ट में आपने 25 एरर कर दिया प्रशांत तोमर, तो आपको उसमें ध्यान देना है। 25 एरर पॉसिबल नहीं है, बाकी में आपका 3 एरर, 5 एरर, 4 एरर। आपने लाइव का जो टाइम प्रेशर वाला टेस्ट था उसमें भी 4 एरर किया है, शाम के भी लाइव प्रेशर वाले टेस्ट में 4 एरर है। तो एवरेज आपका सही है, पर ये जो है ना जो आपने यहाँ पे टाइप किया है 25 एरर का, मैं उसे आपको दिखाना चाहता हूँ कि क्या परेशानी आपका हुआ, आप क्या किए वो प्रॉब्लम आ गया। 3 एरर है, 5 एरर, 4 एरर, 4 एरर, 5 एरर, ये रहा आपका 25 एरर। तो हो सकता है कि आपने एडिशनल कुछ किया हो, ये आप लाइन छोड़ दिए, पहले सबमिट कर दिया, कुछ किया है, इसके चलते यहाँ देखिए नीचे का ये लाइन पूरा सबमिट नहीं हो पाया। ठीक है, तो आगे से ध्यान दीजिएगा कि ऐसा प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, अब आइए आगे हम लोग आते हैं। पुष्पपाल प्रसाद सिंह, पुष्पपाल देखिए आप फ्रॉम बुखार से हैं, 22 एरर है, टारगेट बेस्ड है, मतलब कि कंट्रोल करना है कि 22 एरर इतना नहीं हो। जो आदमी 5 एरर और 5 एरर करेगा वो आदमी 42 एरर करेगा और 22 एरर करेगा, ये पॉसिबल नहीं है, ये आपका फिर फॉल्ट हो जाएगा, क्योंकि इतना ज्यादा फॉल्ट होने पे आप टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। ठीक है, जो आप देख भी रहे सब में आपका पास लगा हुआ पर ये, अब जैसे ये पुष्पपाल प्रसाद सिंह आपका मैं देख रहा हूँ, एक देखूंगा मैं आपका ये वाला कि क्या परेशानी है। ठीक है, अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पे आपका नाम डाले और ये 42 एरर वाला है। अब देखिए इसमें क्या परेशानी है, इसमें देखिए कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। ये देखिए इसको ध्यान देना है कि आखिर जल्दीबाजी में ये सब प्रॉब्लम होता है। ठीक है, कि आप ऊपर क्या कर टाइप कर रहे हैं और इसके चलते यहाँ नीचे परेशानी हो रहा है और नीचे यहाँ आपका लाइन छूट गया। ठीक है, इसको आगे से ध्यान देना है और ये गलतियां को नहीं होने देना है, ये आपका इम्पोर्टेंट है। ठीक है, लाइन छूटना नहीं चाहिए। अब आइए पुष्पपाल सिंह के बाद है राहुल राज फ्रॉम भागलपुर। आपने राहुल राज आपने टाइम प्रेशर वाला टेस्ट नहीं दिया है। ठीक है, उसको दीजिए तो फिर आगे हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। ऐसे आपका मिला जुला के सब सही है। ठीक है, राजीव कुमार फ्रॉम मुंगेर, राजीव आपका भी हमारे टेस्ट के परफॉर्मेंस में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है। ठीक है, और राजीव मुंगेर जो है आपने भी टाइम प्रेशर वाला टेस्ट नहीं दिया, ये क्लियर है, आपने बस मॉर्निंग का 3 टेस्ट दिया है, बाकी छोड़ दिया। क्या रीजन है मुझे नहीं पता, पर ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस अच्छा है। राजीव रंजन फ्रॉम पटना, राजीव रंजन पटना आपका भी 3 एरर बढ़िया है, अच्छा है। रंजय कुमार गया से, ये एनडीपीसी का टेस्ट दे रहे हैं और इनका 5 एरर और 8 एरर है। रंजय बढ़िया है, प्रयास कीजिए कि शब्द को रिपीट नहीं हो। ठीक है, आप इस जगह शब्द को रिपीट कर दिए, ये ध्यान रखिएगा, शब्द का रिपीटेशन नहीं होना चाहिए। ठीक है, आगे चीज को ध्यान रखिएगा, ऐसे आपका टाइपिंग आरआरबी एनटीपीसी का आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। शब्द रिपीटेशन नहीं है, अगर ऐसा लग रहा है तो मैं आपका नाम एक बार रिजल्ट में देखता हूँ कि आपने, मेरे हिसाब से तो वही है कि आपने शब्द को रिपीट किया है। ये 1658 और ये रंजय कुमार 1697, तो अभी और है 15, 16, 161, 1697, ये रहा यहाँ पे, ये रेलवे का। ठीक है, तो रेलवे वाला भी मैं देख रहा हूँ, ये देखिए ये जो आपने एडिशनल डाल दिया कोई मतलब नहीं है इसका, एडिशनल से बढ़िया कि ये जो ऊपर का जो मेंटल है ना, ये इधर को कंट्रोल करे,
ये एडिशनल माइलेज बढ़िया है, अपने समय का भरपूर प्रयोग करें और ये एरर को ठीक करें। ये टाइपिंग के दौरान ही होगा, क्योंकि आप एनटीपीसी का भी टेस्ट दे रहे हैं, इसलिए टाइपिंग के दौरान सुधारते हुए ही जाना है, पर सुधरेगा नहीं, आपको सुधारते हुए टाइप करना है, क्योंकि वहां पे एरर बैकस्पेस काम नहीं करता है रेलवे के टेस्ट में। ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा कि आगे से ये चीज आपका रहे कि एरर करेक्शन नहीं कर सकते हैं रेलवे में। वैसे आपका बहुत बढ़िया है, कोशिश करते रहिए। अब ये रोशन कुमार फ्रॉम गया। रोशन, आपका भी हमारे टेस्ट में लगातार मैं देखता हूँ, आपका भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। आपने मॉक टेस्ट में आज 0 एरर लाया है। और रोशन, आपका विद इन टाइम वाला टेस्ट रोशन गया 10 AM और 5 AM, हाँ आपका है, और आपका बेस्ट परफॉर्मेंस है आज के टेस्ट में, आपका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है रोशन। ठीक है, इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है आपका। अब आइए, ये है रवि कुमार गुप्ता फ्रॉम पटना। 4 एरर, 7 एरर, 11 एरर, 5 एरर, 4 एरर, 10 एरर। तो अब जैसे मैंने आपका ये 15 एरर, ऐसे तो आपका है कि कोई दिक्कत नहीं है, पर ये 15 एरर नहीं होना चाहिए। जो आदमी 4 एरर ला सकता है, 7 एरर ला सकता है, तो वो 15 नहीं, आपको 0 to 10 का टारगेट लेना है। ठीक है, आगे से इसको ध्यान दीजिएगा। ठीक है रवि, आपका एक और मैं देखता हूँ, ये देखिए मान लीजिए 15 एरर है, इसको ओपन करेंगे हम लोग और देखेंगे क्या है। देखिए ये सब छोटा छोटा है। पेपाल, मतलब ये पेमेंट गेटवे का एपीआई का एक पैसेज था जो मैंने लगाया था, और आप देखिए ये जनरली आपका सारा पेपाल का ही फॉल्ट है टोटल। पेपाल वाला में 2 बार पी कैपिटल में था, यानी कि शिफ्ट का प्रयोग था वहां पर। आगे से ध्यान दीजिएगा कि ऐसा फॉल्ट आपका ना हो। ठीक है, नॉमिनल है पर ध्यान देना है। अब आइए रोहित कुमार फ्रॉम नवादा, इन्होंने एक टेस्ट दिया, एक एरर। ये रोहित कुमार हैं, इन्होंने भी एक ही टेस्ट दिया है, 23 एरर है। तो रोहित कंटिन्यू टेस्ट दीजिए, तभी जाके सही होगा। ठीक है, आपका फिर देखिए बीच में फिर आप छोड़ के दोबारा टेस्ट दिए हैं, तो देखिए 15 एरर है और उसका फिर 28 एरर है और 30 एरर है। तो ये चीज नहीं होना है रोहित। ठीक है रोहित, मेहनत कीजिए कि 30 एरर कभी भी नहीं फेंके। देखिए आपका क्या है, सो देखिए अब रोहित कुमार नवादा इस्लामपुर 23, देखिए आपका 23 एरर है। तो 23 एरर है कि आपने ये शब्द को छोड़ दिया। लाइन स्कीपिंग, मैं बार बार बोल रहा हूं कि लाइन स्कीप नहीं होना चाहिए, लाइन रिपीट नहीं होना चाहिए, ये एकदम इंपॉर्टेंट है टाइपिंग के लिए। ठीक है, आगे से ध्यान दीजिएगा, हर कोई को ध्यान देना है कि लाइन रिपीट और लाइन को स्किप नहीं करना है। अब आइए सचिन कुमार फ्रॉम राजस्थान। सचिन, देखिए सचिन, यहाँ है आपका राजस्थान का 3 एरर, 12 एरर, फिर 3 एरर, 6 एरर, और फिर 6 एरर। सचिन कुमार यहाँ 5 एरर। ओवरऑल सचिन राजस्थान, आपका टाइपिंग बहुत अच्छा है, 2 नाम एक ही जैसे हैं। अब देखिए सचिन राजस्थान, एवरीथिंग आपका ओके है, आगे से ध्यान दीजिएगा, सही कीजिएगा। अब आइए सचिन कुमार, ये रजौली बिहार। देखिए सचिन, रजौली से जो आपने टेस्ट मारा है, एक और आपका 20 एरर आया। ठीक है, 20 आपका एसएससी के रिजल्ट के हिसाब से मेरा पास है आपका। उसके बाद फिर क्या है कि आपका कोई भी कवर नहीं किया, तो आप में वो क्षमता है कि आप कवर कर सकते हैं। तो आगे से आप ध्यान दीजिए और मेहनत कीजिए। और ये जो एसएससी पास मैंने आपको एक बार दिया, देखिए आपका यहाँ पे एक बार ये पास है, तो इस चीज का आपको ध्यान देना है। जो आदमी 20 एरर कवर करेगा वो पूरा कवर कर लेगा। आगे सबको ध्यान देना है सचिन, और अपने एरर को मेंटेन कीजिए। ये सब देखिए, ये सब जो है ना एडिशनल लाइन आप वहां प्रेस कर रहे हैं, इसका वो नतीजा है सचिन कुमार। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाला 5:39, 3:47 रजौली 144। देखिए 144 है ना, यहाँ देखिए कैसा फोल्ड आप किए, सो देखिए आप बीच में ही पैसेज को बंद कर दिए, वो आपका फॉल्ट है नॉर्मल। ये सब चीज नहीं होना चाहिए, आगे से ध्यान दीजिएगा और माइंड को कंसंट्रेट करके टाइप कीजिए। ठीक है, अब आइए सचिन संचारी मंडल,
संचारी मंडल फ्रॉम वेस्ट बंगाल कोलकाता, इनका 11 ईयर है, 13 ईयर है, फिर 15 ईयर है, 8 ईयर है। तो आपका देखिए संचारी मंडल आपका बहुत बढ़िया प्रोग्रेस है और आप मेंटेन कर चुके हैं। बस इसी चीज को मेंटेन कीजिए, पहले 0 to 15 ईयर, जब ये मेंटेन हो गया तो फिर 0 to 10 ईयर, मिला जुला का आपका बहुत अच्छा हो गया है। बस इसी प्रकार से कंटिन्यू कीजिए और अच्छा कीजिए। संजय शर्मा कोलकाता, 3 ईयर 1 ईयर। संजय शर्मा, आपको लाइव का मॉक जो ग्रीन टाइम प्रेशर वाला था उसको आपको देना चाहिए था, और ये संचारी मंडल ने दिया है और अच्छा परफॉर्मेंस आपका 8 ईयर है, बहुत नॉमिनल है, बहुत बढ़िया है, क्योंकि टाइम प्रेशर में जो टेस्ट देना है उसका अलग वैल्यू होता है। ठीक है, अब आइए सतीश कुमार फ्रॉम दिल्ली, आपका देखिए 3 ईयर, 4 ईयर, 2 ईयर, 2 ईयर, 8 ईयर, 2 ईयर, 2 ईयर, मतलब मिला जुला के बढ़िया है, बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। बस थोड़ा सा ध्यान देना है कि ये सब ईयर जो 8 ईयर हुआ ये सब और कम कीजिए। ठीक है, नॉमिनल है, कोई दिक्कत नहीं है। सतीश कुमार दिल्ली, मैं आपका भी एक बार देखता हूँ कैसा है, क्या प्रॉब्लम है कि आपको 8 ईयर 2 ईयर आपका 8 ईयर वाला, ये देखिए छोटी छोटी सी है, यहाँ पे डेल्ट है, एल का प्रॉब्लम है, ऑन में यहाँ पे WON हो गया, पेमेंट से यहाँ पे एस होना चाहिए, छूट गया, ऑफ है यहाँ पे FO हो गया, मतलब कि सब पलट गए हैं, जोर है यहाँ पे आवर हो गया। तो ये सब चीज को थोड़ा सा ध्यान देना है। ठीक है, बस ध्यान दीजिए थोड़ा सा, आपका और सही हो जाएगा। अब आइए सौरभ कुमार फ्रॉम जहानाबाद। सौरभ, आपका अभी प्रोग्रेस बहुत अच्छा है, कोशिश कीजिए, बढ़िया होगा। टाइम प्रेशर में 45 ईयर लाए हैं, फिर शाम वाले में 29 ईयर लाए हैं, तो इसको थोड़ा सा और, अभी क्या क्या आपका स्टार्टिंग है। ठीक है, तब भी आपने देखिए ये आपका एक बार अच्छा आया है 22 ईयर, तो इसको रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए तभी आपका जाके सही होगा। रेगुलर प्रयास से ही कोई उपाय है। 20 ईयर जब आपका आया है तो ये सब 45 ईयर 29 ईयर ये भी आपका कंट्रोल होगा। ठीक है, तो ईयर को कंट्रोल कीजिए और बढ़िया से मारिए, एकदम सही होगा। शिव शंकर सिंह, वनास विराजमान तिनारा, 18 ईयर है, 16 ईयर है, NDPC का आप कवर कर रहे हैं। ठीक है, अब देखिए शिव शंकर सिंह, आपने क्या वर्ड को रिपीट कर दिया है, इसका मैं अंदर तो जाऊंगा नहीं क्योंकि आपसे मेरी बात हो गई थी। आप वर्ड को जो रिपीट किए हैं इसी को खत्म कीजिए और एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए, थोड़ा सा स्पीड स्लो करके शब्द को और बढ़िया से मारिए। ठीक है शिव शंकर, बहुत बढ़िया है, कंटिन्यू और अच्छे से कीजिए। ये है अब सर्वानी भट्टाचार्य, वेस्ट बंगाल। देखिए सर्वानी भट्टाचार्य, आपका अभी और मेहनत करना होगा। ठीक है ना, क्योंकि अभी ईरन आपका बहुत ज्यादा चल रहा है, 42, 29, 51, 44, 44। और देखिए सर्वानी भट्टाचार्य, ये कितना बड़ा बात है कि आपने टाइम प्रेशर वाले टेस्ट में आपने 7 ईयर लाया है। ठीक है, 7 ईयर मायने रखता है। ठीक है ना, तो जब आप टाइम प्रेशर में ये 7 ईयर ला के आप पास कर गए, तो ये नॉर्मल वाला में क्यों आप नहीं पास किए? तो आपको इसको ध्यान देना है और प्रयास कीजिए कि और बढ़िया से कवर करे। जो आदमी टाइम प्रेशर में पास होगा ये नॉर्मल पास नहीं होगा, इसलिए आपको मेहनत करना है और कवर कीजिए। 100% गारंटी है आपका टाइपिंग और बढ़िया होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। सोनू कुमार गोंदापुर, देखिए 15 ईयर नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार से प्रयास कीजिए और आगे बढ़िए। मॉक टेस्ट विदिन टाइम वाला जो है उसको कवर कीजिए सोनू। ठीक है ना, अभी आइए श्रीपना पॉल, बक्सारा सांतरागाची, 10 ईयर 15 ईयर। टाइम बॉन्ड वाला टेस्ट को दीजिए तो ज्यादा अच्छा होगा और ज्यादा प्रोग्रेस होगा। ऐसे आपका टाइपिंग अच्छा है, बढ़िया है। सूरज कुमार फ्रॉम नवादा, इन्होंने एक टेस्ट दिया है 5 ईयर, और मेहनत कीजिए सूरज और सभी टेस्ट देने का प्रयास कीजिए। ये है सुरेंद्र कुमार फ्रॉम आगरा, सुरेंद्र आगरा, आपका 19 ईयर, 21 ईयर, 13 ईयर। तो देखिए कभी फॉल्ट है और कभी है, जैसे ये सब देखिए, ये सब का बीच में आपने पैसेज को रोक लिया, एरर कर दिया, जिससे वहां पे क्या पूरा पैसेज टाइप नहीं हुआ होगा। ठीक है ना, तो आप में वो क्षमता है। जब आप देखिए 20 ईयर लाके SSC पास शो कर रहे हैं, तो ये 37 ईयर कहाँ से हो रहा है? ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, 40 ईयर नहीं होना चाहिए। जब आप 19 ईयर, 21 ईयर, 13 ईयर हैं, तो आप में क्या है, नॉमिनल फॉल्ट है। थोड़ा सा मेहनत कीजिएगा, एकदम अच्छा हो जाएगा। ठीक है सुरेंद्र, बहुत बढ़िया। सुशील कुमार फ्रॉम अलवर, सुशील अलवर, 2 ईयर 3 ईयर, 11 ईयर है, 7 ईयर है, 1 ईयर है, 3 ईयर है। बहुत बढ़िया है सुशील, बस इसी प्रकार से प्रैक्टिस कीजिए
और अच्छा कीजिए। ईरर को 0 to 10, ये जो 11 है इसको और नीचे उतारिए, बहुत बढ़िया होगा आपका। ठीक है। उपेंद्र, नॉर्मल टेस्ट 44 ईरर, ध्यान दीजिए। ठीक है ना उपेंद्र, 5 PM का आपने दिया है टाइम प्रेशर वाला टेस्ट, अच्छा है, कवर कर रहे हैं। 3 ईरर है, बहुत बढ़िया है। ठीक है ना। 32 ईरर एनटीपीसी वाला में है, इसको कंट्रोल कीजिए कि इतना ईरर ना हो। ये 15 एनटीपीसी वाले में 15 ईरर, एसएससी वाले में 24 ईरर, उससे मैक्सिमम नहीं जाना है, उसको प्रयास करके नीचे लाइए। ठीक है ना उपेंद्र। अब आइए, ये है विवेक कुमार अल्मोड़ा उत्तराखंड से। देखिए विवेक, आपका एसएससी में एक में अप्लाई है 32 ईरर, ठीक है, दूसरे में आपका 15 ईरर है। तो आपका अभी क्या है कि टाइपिंग बढ़िया है, आप कवर कर सकते हैं। एनडीपीसी का भी आपका जो टेस्ट है उसमें भी आपने 11 ईरर लाया है। तो जो आदमी 11 ईरर ला सकता है वो 0 to 5 ईरर में भी आ सकता है। ये 22 ईरर है, इसको कंट्रोल कीजिए। 25 ईरर इसको कंट्रोल कीजिए। टाइम का बॉन्ड को कवर कीजिए, सब कुछ अच्छा होगा। ठीक है विवेक। जो आदमी 15 ईरर ला सकता है, 11 ईरर ला सकता है, वो अपना टाइपिंग को और अच्छा कर सकता है। बस आज का जो लाइव मॉक टेस्ट का जो परफॉर्मेंस है वो मैंने आपको यहाँ पे क्लियर किया है। और आज का जो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है वो सभी 0 ईरर लाए हैं और उनका मैंने डिस्कस किया। और इसी प्रकार से हर संडे को हम लोग का लाइव टेस्ट चलेगा। और प्रयास रहेगा कि टाइम बॉन्ड वाला जो टेस्ट है, जो मैंने सबको बताया था कि टाइम बॉन्ड में अपना टेस्ट देना है, उसको सब लोग जरूर दीजिए। ठीक है। और जिनको भी जो क्वेरी है, अगर कुछ लगता है कि नहीं सर हमारा कुछ और होना चाहिए, तो वो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करके अपना कमेंट कीजिए और मैं प्रयास करूंगा कि आपका जवाब जरूर दूंगा। इसलिए मुझे आपका इंतजार रहेगा कि आपके टाइपिंग परफॉर्मेंस पे जो ये आज वीडियो बनाया गया है, आपको इसमें और क्या चाहिए, मैं आपको क्या और मदद कर सकता हूँ। जैसा भी आपको मदद चाहिए आप मुझसे निसंकोच लिखिए, फोन कीजिए, बात कीजिए। जिस प्रकार से आपको सहायता लेना आप हमारा सहायता ले सकते हैं। ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे हम लोग प्रयास करेंगे 3 नवंबर के टारगेट को कवर करें। और जिनका भी एसएससी के टेस्ट में मोक ट्राई आ रहा है वो लोग मेहनत करें और अच्छा करें। ठीक है। मोक ट्राई वाले लोग जितने भी हैं मोक ट्राई में, सारे लोग मेहनत करके अच्छे से अपने परफॉर्मेंस को ठीक करें। ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।